नमस्कार दोस्तों, आज में एक और नई वीडियो है जिससे मैं आपको एक पावर सॉकेट और पावर स्विच का कनेक्शन करना बताऊंगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्विच को सॉकेट के साथ कनेक्ट करेंगे। इसके लिए मैं ब्लू वायर ले रहा हूं। हमें आप यहाँ देख सकते हैं कि इस पावर सॉकेट के इधर वाले पॉइंट पर एल लिखा हुआ है और इधर वाले पॉइंट पर एन। हमें एल पॉइंट को स्विच के ऊपर वाले पॉइंट के साथ कनेक्ट करना है। मैं कनेक्ट कर देता हूँ। ये हमने स्विच को सॉकेट के साथ कनेक्ट कर दिया है। अब हम मेन कनेक्शन देंगे। मैंने यहाँ इस बोर्ड के इधर वाले साइड पर 2 छेद कर लिए हैं। अब यहाँ से हम वायर निकालेंगे। इसके लिए मैं ब्लू वायर ही ले रहा हूँ। हमें एक पॉइंट हमें यहाँ स्विच के नीचे वाले पॉइंट पर कनेक्ट करना है और दूसरा यहाँ सॉकेट के इधर वाले पॉइंट पर कनेक्ट करना है। यहाँ से यहाँ हमारा पेस होगा और यहाँ हमारा न्यूट्रल होगा। न्यूट्रल का वायर हमें यहाँ पर कनेक्ट करना है। और पेस का पॉइंट हमें यहाँ पर कनेक्ट करना है। स्क्रू हमेशा टाइट रखना है। ये हमारी वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं आपको ये बोर्ड टेस्ट करके दिखाऊंगा। ये मैं आपको बोर्ड टेस्ट करके दिखा देता हूँ। मैंने ये प्लग लगा दिया है। इसके लिए मैं एक चार्जर ले रहा हूँ। ये मैंने चार्जर लगा दिया है। ये देखिए, स्विच ऑन करते ही लाइट आ चुकी है, ऑफ़ करते ही लाइट ऑफ हो चुकी है, ये ऑन हो चुकी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।